ऐसे हाँ। देखो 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 क्या चोरी कर रहा है। वो कौन है मालूम है? बच्चा है कि नहीं? बच्चा है ना, ये देखो। अरे ऐसा काम नहीं करना चाहिए। ऐसा काम करना नहीं चाहिए। जंपिंग करो ना, जंपिंग करो। कितना बच्चा है? देखिएगा कितना बच्चा है। ये है सुनील मुर्मू और ये है रवि कुंजू, ये है दिलीप, अक्षय कुमार। मछली कितना है देखो। ये है चेन्नई एरिया, ये फिश जंगल मंगल है। उधर गांव है, तमिल वाला का गांव है। ये देखो कंपनी एरिया। ये लगता है मछली है। ठीक बा। ओगरा बात आई लावड़े के बाद इधर कांटा बहुत है। कांटा बहुत है, चल नहीं पा रहे हम लोग। आने से कांटा से सावधान। हाँ सावधान। ओ है हमारा गांव है, उधर धान लगाता है तमिल वाला। हम लोग जंगल में मंगल बनाता है। वो देख चोरी करता है बच्चा का, सीरिया का बच्चा चोरी करता है। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, सामने देखेगा उसका क्या लेके आ रहे हैं हाथ में। बच्चा कितना है? हाँ देख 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 क्या चोरी कर रहा है। देखिएगा कितना है। क्या है? अरे बाबा देखो ये इसमें भी है। अरे बाप, अरे इतना छोटा छोटा बच्चा लेके आया है। कितना है? तो इधर चलो। इसमें कितना है मैं देखता है। मैं खाएगा ये। तुम बाबू पूरा दो दो ही रहता है क्या? फाप लगेगा। बड़ा फाप लगेगा। आजा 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 आजा, और भी होगा। ये जंगल एरिया है चेन्नई का। इधर में बारिश का टाइम में बहुत पानी आता है। लोग इधर में ये पानी उठा के खेती करता है। धान बहुत अच्छा होता है। देखो पेरेक पेरेक करता है। पेरेक पेरेक करता है। तमिल वाला इधर सामने आके लेटरिंग भी करता है। इधर गाड़ के साफ करके जाता है। देखो नीचे देख के चलना पड़ता है, पूरा कट्टा वाला है। हम लोगों का शूटिंग चल रहा है अभी। हम लोग का शूटिंग चल रहा है अभी। ये कयामत का शूटिंग है।